समाजवादी पार्टी के मुखिया और भूतपूर्व उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव दिल्ली पहुंच उन्होंने अरविंद केजरीवाल के साथ चुनावी मंच साझा करते हुए कहा कि दिल्ली वालों, आप आम आदमी पार्टी को ही वोट दें, किसी और को नहीं तो आपका वोट बेकार और व्यर्थ जाएगा। चलो मान लें बीजेपी को तो आप सपोर्ट नहीं करते, ना ही वो आपको करती, ना ही आपका और उनके बीच कभी कोई समझौता हुआ और दूरियां ही रहीं। मगर कांग्रेस ने तो 10 साल यूपीए की सरकार चलाई, जिसमें आप भी थे, दूसरी अन्य पार्टियां भी थीं। फिर आप ये कैसे भूल गए कि आपने कुछ महीने पहले ही लोकसभा चुनाव कांग्रेस के साथ समझौता कर सीट बंटवारे के तहत चुनाव लड़ा, जिसमें आपके साथ राहुल गांधी ने कैंपेनिंग की और जनता के हित में अपनी बात रखी, जिसके कारण आप और कांग्रेस दोनों को ही फायदा मिला। फिर आपकी ऐसी क्या मजबूरी बनी जो आप दिल्ली में कांग्रेस को, जिसका 15 साल शासन रहा, उसको नज़रअंदाज कर आपने वोटरों को ऐसा संबोधित किया कि आप सिर्फ आम आदमी को ही वोट दें, अन्य किसी पार्टी को नहीं। तो क्या आपकी नज़र में लोकसभा का समझौता उचित नहीं था, या उसके अनुसार आपको सीटें नहीं मिली? अगर मिली तो फिर आपकी ऐसी क्या मजबूरी हुई जो आप यूपीए की सत्तारूढ़ पार्टियों को नज़रअंदाज कर आप एक दिल्ली की आम आदमी पार्टी के समर्थन में उतर आए? आपका वैसे तो दिल्ली में कोई वजूद नहीं है। कांग्रेस के सत्ता जाने के बाद भी उसकी दिल्ली में वोट परसेंटेज तो है, मगर आपकी तो वह भी नहीं। यही बात तृणमूल कांग्रेस पर भी लागू होती है कि वह बंगाल में चाहे अथाह समर्थन जनता का पाती हो, वोट परसेंटेज वहाँ कितना उनका हाईएस्ट हो, मगर दिल्ली में तो वह भी जीरो हैं। तो आप लोगों ने, जिसमें महाराष्ट्र की वह पार्टियां भी आती हैं, ठाकरे और पवार साहब की, जो यूपी के सरकार में हिस्सा थीं,
यह बात समझी जा सकती है कि कहीं आप कांग्रेस से यह सोच तो दूरी नहीं बना रहे कि कांग्रेस अब अपने खोया जनाधार को पाने के लिए वो कटिबद्ध है, वचनबद्ध है और वह मैदान में उतरने के लिए जनता के बीच तैयार है कि वह ही हिंदुस्तान की सबसे पुरानी, सबसे बड़ी और सबसे अधिक शासन करने वाली पार्टी है। आप इस भय से तो यह काम नहीं कर रहे कि कहीं दिल्ली की तरह कांग्रेस अन्य राज्यों में भी अपना खोया जनाधार पाने के लिए दमखम से राहुल गांधी खड़गे साहब के नेतृत्व में ना कूद पड़े ताकि हमें नुकसान हो जाए। धन्यवाद।